तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो प्लीज आप लोग सब्सक्राइब कर लो यार। हम लोग जो है वो 1000 सब्सक्राइबर के हम लोग बहुत ज्यादा करीब है, तो प्लीज आप लोग जल्दी से कर लो। सो हेलो गाइस एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। ये वाली बाइक है बजाज V15। और क्या आप लोगों के बजाज V15 के कवर में से कुछ खट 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 की आवाज कुछ आती है क्या? मतलब कंटिन्यूअसली कुछ टक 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 हो रहा होता है। क्या इसका रीजन चेन है या फिर सस्पेंशन है? सो आज के इस वीडियो में हम लोग जो है वो इसी टॉपिक के ऊपर हम लोग बात करेंगे और मैं आप लोगों को इसके 5 रीजन बताऊंगा कि जिसकी वजह से ये वाली प्रॉब्लम जो है वो बाइक में आती है और बेसिकली इसका सोल्यूशन क्या है। सो अभी देखो, जो सबसे पहला रीजन होता है जिस रीजन की वजह से ये वाली प्रॉब्लम जो है ये बाइक में आती है कि इसमें आप लोगों के बाइक का जो चेन कवर होता है उसमें कुछ आवाज उसमें आने लगती है ना। ये रीजन होता है बेसिकली आप लोगों की चेन। कभी कभी किसी किसी बाइक में ऐसा होता है कि उसकी चेन जो है वो लूज हो जाती है ना। और मतलब कुछ बाइकों में जैसे बजाज V15 में स्पेशली ये होता है कि इसकी जो चेन होती है वो रिपीटेडली बेस पे लूज होती रहती है। और चेन लूज होने के बाद क्या होता है ना, चेन बेसिकली 2 पॉइंट से जो है वो एंकर होती है, एक आप लोगों के रियर सेक्शन वाले टायर से और एक आप लोगों के इंजन से। तो इन दोनों स्प्रोकेट के बीच में जो गैप होता है ना, वहाँ पे चेन लूज होने की वजह से चेन जो होती है वो आप लोगों की बाइक के चेन कवर से बेसिकली लड़ती है। देखो, अगर आप लोगों की चेन अगर नॉर्मल तौर पे अगर लूज अगर होती रहती है तो इसका सिंपल इसका सोल्यूशन होता है। वो सोल्यूशन ये होता है कि आप लोग किसी भी मैकेनिक के पास आप लोग जा सकते हैं, इससे कह सकते हैं कि वो आप लोगों की चेन को ठीक कर दे। लेकिन अगर आप लोगों की बाइक की चेन जो है वो अगर बार बार अगर लूज हो रही है तो उसका बेसिकली रीजन ये होता है कि आप लोगों की बाइक की चेन जो है वो बहुत ज्यादा ओवर यूज हो चुकी है और उसको आप लोग कुछ ज्यादा ही किलोमीटर जो है उसको चला चुके हो। सो ऐसे केस में क्या होता है, चेन को बेसिकली आप लोगों को चेंज करवाना पड़ता है। ये मार्केट में आप लोग कोई भी आप लोग जाके 500 रुपए ये चेन खरीद के अपने बाइक में जो है उसको लगवा सकते हो। सिंपल होता है, उसमें ज्यादा उसमें झंझट नहीं होता है। सो ये तो पहला रीजन हो गया कि जिस रीजन की वजह से आप लोगों की बाइक के चेन कवर में से आवाज आती है और मैक्सिमम केसेस में यही रीजन होता है कि बेसिकली चेन जो है वो लड़ रही होती है। सो अभी ये तो पहला रीजन हो गया। अभी हम लोग चलते हैं रीजन नंबर 2 पे। सो जो रीजन नंबर 2 है ना, जिसकी वजह से आप लोगों के बाइक के चेन कवर में से जो है वो आवाज आती है, वो रीजन ये है कि कभी कभी आप लोगों के बाइक का जो सस्पेंशन है ना वो या तो वो डैमेज हो चुका होता है, नहीं तो उसकी जो सेटिंग होती है वो एकदम लो पे रहती है। सो अगर आप लोगों को नहीं पता है, बेसिकली हर बाइक के रियर सस्पेंशन में 4 सेटिंग होती है बेसिकली। एक सबसे हाई होती है, एक मिड में होती है, एक मिड से हल्का सा नीचे होती है और एक सबसे लो होती है। इससे बेसिकली आप लोगों के बाइक का सीट हाइट जो है वो डिटरमाइन होता है कि अगर आप लोगों की बाइक का अगर सस्पेंशन अगर एकदम हाई पे है तब आप लोगों की बाइक की जो सीट हाइट है वो एकदम लो होगी। सो अगर आप लोगों की बाइक की अगर सेटिंग अगर एकदम लो पे रहती है तब कभी कभी ऐसा होता है कि आप लोगों की बाइक का जो चेन कवर होता है ना, वो किसी चीज से लड़ रहा होता है, क्योंकि आप लोगों की बाइक का जो रियर पोर्शन होता है ना, वो पूरा पोर्शन ही वो डाउन होता है, जिसकी वजह से कभी कभी ऐसा होता है कि चेन कवर जो होता है वो किसी चीज से जो है वो लड़ रहा होता है। जैसे अगर आप लोगों की बाइक में साड़ी गार्ड लगा हुआ है ना, तो उससे भी कभी कभी लड़ता है, नहीं तो बेसिकली चैसी का ये जो मिडल पार्ट होता है ना, इससे भी कभी कभी लड़ता है। तो अब ये तो प्रॉब्लम हो गया। अब इसके सोल्यूशन का क्या? देखो, अगर आप लोगों के बाइक का सस्पेंशन अगर डैमेज अगर हो चुका है ना, मतलब वो कुछ ज्यादा ही वो लूज हो चुका है, एकदम लोएस्ट सेटिंग पे भी वो ज्यादा ऊपर नहीं आ रहा है, इस केस में आप लोगों को क्या करवाना पड़ेगा, आप लोगों को एक बार अपने सस्पेंशन को एक बार चेक एक बार करवाना पड़ेगा कि क्या उसके अंदर का जो हाइड्रोलिक्स है ना, वो ठीक से वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। अगर वो अगर पूरी तरह से अगर खराब हो गया है ना, उसका अगर हाइड्रोलिक्स ही अगर पूरा अगर खराब हो गया है, तब उस केस में क्या होता है, आप लोगों को बेसिकली अपने बाइक का जो सस्पेंशन है उसको चेंज उसको करवाना पड़ता है। सो ये तो रीजन नंबर 2 हो गया। अभी हम लोग चलते हैं रीजन नंबर 3 पे। सो अभी जो रीजन नंबर 3 है ना, इसका लेना देना है बेसिकली आप लोगों के बाइक के इंजन के साथ। देखो, कभी कभी ऐसा होता है, जैसे अगर बजाज V15 की अगर बात करो तो इस वाले बाइक में ना बेसिकली वाइब्रेशन की एक प्रॉब्लम आती है ना, जिसकी वजह से ये वाली बाइक जो है वो कुछ ज्यादा वाइब्रेट करती है और यही प्रॉब्लम जो है वो बुलेट में भी आती है। रॉयल एनफील्ड भी जो है वो भी मतलब काफी ज्यादा वो वाइब्रेट करती है। सो कभी कभी क्या होता है ना, अगर आप लोगों की बाइक अगर कुछ ज्यादा अगर वाइब्रेट करती है तो उसके वजह से क्या होता है कि आप लोगों के बाइक का जो कोई स्क्रू होता है ना, वो बेसिकली वो ढीला हो जाता है, क्योंकि वाइब्रेशन की जो है वो टेंडेंसी होती है कि वो स्क्रू को ढीला कर दे। सो ये वाली जो प्रॉब्लम आती है ये बेसिकली उस बाइकों में आती है जिस बाइक में वाइब्रेशन की प्रॉब्लम है, जैसे बजाज V15 हो गया। मतलब इस वाले बाइक में भी जो स्क्रू ढीला होता है वो कभी कभी इस वाले बाइक के वाइब्रेशन की वजह से होता है। सो अभी ये तो अभी प्रॉब्लम हो गई। अब इसके सोल्यूशन का क्या? सो देखो, इस वाली बाइक का बेसिकली वाइब्रेशन जो है वो कंटेन किया जा सकता है, लेकिन वो कभी भी वो खत्म नहीं किया जा सकता है ना। मतलब इस वाले बाइक में वाइब्रेशन होगा ही होगा और आप लोगों की बाइक का जो कोई ना कोई स्क्रू है वो कभी ना कभी वो ढीला होता रहेगा। तो ऐसे केस में आप लोगों को क्या करना पड़ेगा ना, आप लोगों को बेसिकली उस स्क्रू को आप लोगों को आइडेंटिफाई करवाना पड़ेगा कि आप लोगों के बाइक के चेन के कवर का ऐसा कौन सा स्क्रू है जो ढीला हो गया है। वो स्क्रू कहीं आप लोगों के बाइक के चेन के कवर में तो कहीं नहीं चला गया है ना, जिसकी वजह से वो आवाज कर रहा है कंटिन्यूअसली। सो अब ये तो तीसरी प्रॉब्लम हो
भाई अभी हम लोग चलते हैं चौथे प्रॉब्लम पे। तो अभी देखो जो चौथा रीजन होता है, जिस रीजन की वजह से बाइक की चेन का कवर जो होता है वो आवाज करता है, वो रीजन होता है कि आप लोगों के बाइक का जो स्प्रॉकेट होता है ना, वो दोनों स्प्रॉकेट में से कोई एक स्प्रॉकेट जो है वो या तो वो डैमेज हो चुका होता है, उसकी जो टीथ होते हैं वो खराब हो चुके होते हैं, घिस चुके होते हैं, नहीं तो वो दोनों ही स्प्रॉकेट का जो बॉल बेरिंग होती है ना, वो बॉल बेरिंग में मतलब कुछ उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, जिसकी वजह से वो सही से वो वर्क नहीं करती है ना, मतलब वो आवाज करती है अंदर ही अंदर। ये वाली प्रॉब्लम इसीलिए आप लोगों की बाइक में तब आती है जब आप लोग जो है वो अपने बाइक को एक ही स्प्रॉकेट में बहुत ज्यादा किलोमीटर जब चला चुके होते हो, मतलब उस वाले स्प्रॉकेट की जो लाइफ होती है वो पूरी तरह से खत्म हो चुकी होती है, लेकिन उसके बाद भी आप लोग जो है उसको चलाते रहते हो, है ना, मतलब ओवर यूज उसको करते रहते हो। तो इसके वजह से कभी कभी ऐसा होता है कि चेन कवर में से आवाज नहीं आती, बेसिकली स्प्रॉकेट में से आवाज आती है। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आप लोगों के बाइक का जो चेन है वो लूज होगा तो उसकी वजह से भी वो आप लोगों के बाइक के चेन कवर के साथ जो है वो लड़ेगा और जिसकी वजह से वो मतलब आवाज करेगा। तो अभी इसका सोल्यूशन क्या है, अगर आप लोगों के चेन स्प्रॉकेट जो है वो अगर डैमेज हो गया है, खराब हो गया है, नहीं तो अगर उसके बॉल बेरिंग में अगर कुछ अगर दिक्कत अगर आ गई है, तब आप लोगों को बेसिकली एक काम आप लोगों को करना पड़ेगा, आप लोगों को अपने बाइक का जो स्प्रॉकेट है उसको चेंज करवाना पड़ेगा और दोनों स्प्रॉकेट आप लोग चेंज करवा लो, वो ज्यादा बेटर रहता है बाइक के लिए, है ना। नहीं तो ऐसे क्या होता है ना, एक स्प्रॉकेट पुराना होता है, एक स्प्रॉकेट नया होता है, तो मतलब नहीं होता है। तो इससे बेटर ये होता है कि आप लोग दोनों स्प्रॉकेट जो है वो आप लोग चेंज करवा लो। तो अभी ये तो रीजन नंबर 4 हो गया। अभी हम लोग चलते हैं रीजन नंबर 5 पे। सो अभी देखो जो रीजन नंबर 5 होता है ना, वो होता है बेसिकली आप लोगों की बाइक का साइलेंसर। देखो कभी कभी किसी किसी बाइक में ऐसा होता है कि बाइक का जो साइलेंसर होता है ना वो लूज हो रहा होता है, मतलब उसका या तो कोई इसका स्क्रू उसका डाउन होता है ना, नहीं तो वो एकदम हिल रहा होता है। जैसे अगर मेरा बाइक का देखो तो मेरा बाइक एकदम स्टर्डी है, लेकिन बहुत सारे बाइकों में ऐसा होता है कि साइलेंसर जो है वो मतलब हिलता रहता है कंटिन्यूसली। तो अगर आप लोगों के बाइक के इंजन में वो कोई भी अगर पार्ट अगर हिलेगा, है ना, तो उसके साथ आप लोगों के बाइक का जो चेन कवर है वो भी हिलेगा, क्योंकि उसकी लेंथ जो होती है वो ज्यादा होती है ना, और लेंथ ज्यादा होने की वजह से मतलब उसमें उतना स्टर्डीनेस नहीं होता है। तो अभी ये प्रॉब्लम आती है जो कि मतलब पुराने बाइक्स में बहुत ज्यादा आती है। इसका जो सोल्यूशन है वो बहुत ही ज्यादा सिंपल है। आप लोगों को बेसिकली इंश्योर करना है कि आप लोगों के बाइक के इंजन में कोई भी चीज कनेक्ट है ना, जैसे साइलेंसर हो गया या फिर ये वाला क्रैश गार्ड हो गया, ये हो गया, इसमें से कोई भी चीज जो है वो हिलनी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर वो अगर हिलेगी तब मतलब वो दिक्कत वाला काम होता है। उसके वजह से बाइक के रियर साइड में से बेसिकली आवाज जो है वो आती है ना। जरूरी नहीं है कि वो चेन से ही आवाज आए, लेकिन आवाज जो है वो आती है आप लोगों की बाइक में से, है ना, जो कि मतलब ऑब्वियसली हेल्दी नहीं रहता है। सो चलो गाइस, पॉलिटेक्निक चौराहा जो है वो आ चुका है, मतलब मेरा घर आ चुका है। तो मैं भी क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ अपने घर पे और आज के ब्लॉग को करता हूँ यहीं पर ही खत्म। तो चलो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वाली वीडियो अगर अच्छी लगी हुई तो नीचे जो लाइक और सब्सक्राइब का जो बटन है उसको दबा देना, और अगर कोई भी अगर सुझाव हो, कोई भी कमेंट हो, कुछ भी अगर लिखने का अगर मन कर रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, उस पर जाके लिख देना। तो चलो गाइस, मैं भी क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ अपने घर पे और आज के ब्लॉग को करता हूँ यहीं पर ही खत्म। तो चलो गाइस, बाय बाय, सी यू सून, सी यू टुमारो। हम मिलते हैं आप लोगों से कल। चलो गाइस, बाय बाय।